दोस्तों नमस्कार, क्या हाल चाल है? ठीक है। देखिए अपना एक इंडियन डब्ल्यू सी लगा हुआ है, ठीक है। इसका पानी यहाँ पे, दूसरा पानी वहाँ पे, ओके। वो नंबर 1 बाथरूम था, ये नंबर 2 बाथरूम है, ओके दोस्तों। और ये नंबर 3 बाथरूम है दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़ दोस्तों।